इसको मैंने मंगाया था फ्लिपकार्ट से। तो हमारे चैनल पे आपका स्वागत है, जेडी टेक्निकल जलेसर पे। तो चलो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये रहा कुछ BMS। ये कितना पीस है? 2 4 6 8। ये रहा 8 पीस BMS। और ये रहा एक ब्लूटूथ किट। इसका वोल्ट है 1 वोल्ट 2 एम्पियर ब्लूटूथ मॉड्यूल। तो इसको रखते हैं साइड में। और क्या है, इसके साथ में आया है एक रिमोट। तो इसको भी रखते हैं साइड में। और दो आई है हमारे पास चार्जिंग मॉड्यूल।